हेलो एवरीवन, वेलकम टू मैसन एसएससी सीजीएल। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बेस्ट बुक्स फॉर एचएससी सीजीएल मेंस टायर 2 के लिए कौन कौन सी बुक्स बेस्ट हैं, कौन सी बुक्स आपको फॉलो करनी चाहिए, क्योंकि यही बुक्स मैंने फॉलो की थी एंड आई गॉट वेरी गुड रिजल्ट। ठीक है, तो मैंने बुक्स के नाम बताएं आपको। मैं बताऊंगा कि कौन सी बुक्स से कौन सी चीज़ पढ़नी चाहिए जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपको फ़ायदा मिले। ठीक है, तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक और बात, जो भी कोई इस चैनल पर नया है और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे आगे आने वाली कोई भी वीडियो का आपके पास जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन आए। ठीक है, तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आते हैं मैथ्स पे। मैथ्स और इंग्लिश, आपको पता है टियर 2 मेंस में मैथ्स और इंग्लिश आती है। सीजन 9 इनका टियर 1 हो चुका है। आपने प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी होगी सीजन 9 इन मेंस की। ठीक है, वो पोस्टपोन होगा ड्यू टू कोरोना वायरस, बट अपन को प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट करनी पड़ेगी अच्छे से अच्छे मार्क्स लाने के लिए। तो बुक्स की अगर बात करें, ठीक है, तो सबसे पहले आते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के लिए यदि आप बात करें तो राकेश यादव सर की 7300 प्लस, जो यही फॉलो मैंने की थी, मैं आपको भी यही रिकमेंड करूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, आपने प्रीवियस ईयर की जो बुक होती है ये आपने प्री के ड्यूरिंग लगा ली होगी वैसे, आई होप। बट यदि आपने नहीं लगाई है, क्योंकि आपने प्री क्लियर किया है तो आई होप लगा ही ली होगी। तो यदि आपको अब आपको क्या करना है, आपको वापस से लगाने नहीं है ये। जो आपने क्वेश्चन बुक मार्क्स किए हैं वो लगाने। अब आपको जो मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है मेनली उन पे फोकस करना है। ठीक है, इसके अलावा आते हैं अलग से जो बुक होती है, राकेश यादव सर की बुक ही फॉलो की थी मैंने। अर्थमेटिक प्लस एडवांस की दो सेपरेट बुक आती हैं राकेश यादव सर की, तो उससे आप कर सकते हो। आपको करना क्या है, जैसे आपका कोई चैप्टर वीक है, जैसे अर्थमेटिक में आपका वीक है प्रॉफिट एंड लॉस, तो आप प्रॉफिट एंड लॉस बुक से कीजिए। ठीक है, इसमें आपको एडवांटेज क्या है, स्टार्टिंग में आपको मिलेगी एक्सरसाइज, आपको क्वेश्चन मिलेंगे विद सॉल्यूशन। ठीक है, उसके बाद मिलेंगे आपके पास, आपको काफ़ी सारे एग्जाम्पल देंगे जिसके पीछे सॉल्यूशन होते हैं। तो आपको एक तरह से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मिलते हैं इसमें, काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए, सारे सारे लेवल के मिलेंगे, इजी मॉडरेट टफ। तो एक तरह से आपकी काफ़ी अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी इन बुक्स से करोगे आप। अर्थमेटिक प्लस एडवांस दोनों की सेपरेट बुक है। ठीक है, ये आप कर सकते हो। जो भी चैप्टर आपका वीक है आप चैप्टर को करो प्रिपेयर अच्छे से, स्ट्रॉन्ग करो। जैसे आपका ज्योमेट्री और मेंसुरेशन वीक है तो एडवांस के लिए काफ़ी सही बुक है मेंसुरेशन, ज्योमेट्री। ज्योमेट्री में इसमें सारे सारे चैप्टर वाइज हैं, ट्राइंगल, क्वाड्रेटर, ठीक है, सर्कल, सारे सारे आपको अलग से मिलेंगे, काफ़ी बढ़िया बढ़िया एग्जाम्पल मिलेंगे, तो आप इससे कर सकते हो। मैथ्स के लिए इतना ही था, और इसके अलावा आपको मेनली आप मेंस के लिए आपको करनी होती है प्रैक्टिस, और प्रैक्टिस के लिए सबसे बढ़िया जो होता है वो होता है मॉक टेस्ट। तो एक बार आप जो भी चैप्टर आपका वीक है उसको अच्छे से कर लो, उसके बाद मॉक टेस्ट लगाओ। मॉक टेस्ट से ही आपकी प्रैक्टिस होगी, क्योंकि आप 100 क्वेश्चन डेली करोगे, उसमें सारे सारे क्वेश्चन मिलेंगे, सारे चैप्टर से क्वेश्चन मिलेंगे, तो अच्छी प्रैक्टिस होगी। ठीक है, तो मैथ्स के लिए यही बुक सफिशेंट है, और आपको ज़्यादा कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, ये बुक से आपकी काफ़ी अच्छी हो जाएगी। और अलॉन्ग विद आप मॉक टेस्ट दोगे, ठीक है, तो मैथ्स काफ़ी अच्छी हो जाएगी आपकी। इसके अलावा इंग्लिश में जो आपको इंग्लिश आती है, इंग्लिश का आपको क्या करना है, जो सबसे पहले आता है प्लिंथ टू पैरामाउंट वन नीतू सिंह, वॉल्यूम 1 और वॉल्यूम 2 दो आती हैं। ठीक है, नीतू मैम की बुक होती है इंग्लिश की। तो वैसे आपने इस बुक से पढ़ा होगा प्री के लिए। इसमें से इडियम फ्रेजेज याद किए होंगे आपने, वन वर्ड वोकैब वगैरह, काफ़ी अच्छी बुक है। आप इससे एक बार जल्दी से स्टार्ट करते हो तो बहुत ही बढ़िया बुक है, बिगिनर्स के लिए आप स्टार्ट करो इससे, क्योंकि इसमें काफ़ी एग्जाम ओरिएंटेड वोकैब होती है, सारी की सारी जो भी वोकैब वन वर्ड इडियम्स दिए हुए हैं, सारे के सारे एग्जाम ओरिएंटेड दिए हुए होते हैं। ठीक है, तो काफ़ी बेनिफिशियल रहेगी, काफ़ी हेल्पफुल रहेगी आपके लिए, इससे आप कर सकते हो। इसके बाद आती है एसवी बख्शी बुक, ये बहुत ही अच्छी बुक होती है। वोकैब का आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरह से स्ट्रॉन्ग करना है, तो वोकैब के लिए आपको ये करना, आपको एसवी बख्शी खरीदनी पड़ेगी। एसवी बख्शी लो, काफ़ी अच्छी वोकैब हो जाएगी, काफ़ी ज़्यादा वोकैब होती हैं इसमें। ठीक है, इसके अलावा और भी चीज़ें आपको सारे सारे चैप्टर अच्छे से डिस्क्राइब मिलेंगे इसमें, इडियम फ्रेजेस भी काफ़ी हैं, तो एसवी बख्शी बुक करो, काफ़ी बढ़िया बुक है। ठीक है, इसके अलावा बात आते हैं फॉर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के लिए आपको कौन सी बुक चाहिए होती है, तो मेरे पास दोनों बुक थी, एम पब्लिकेशन और करंट प्रीवियस ईयर। एम पब्लिकेशन आपने लगा ली होगी वैसे, प्री के टाइम भी लगानी होती है, यदि नहीं लगाई है तो वापस से आप इसमें से जो मेंस के पेपर हैं लगा सकते हो। ठीक है, इसके अलावा ये भी करंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ये भी अच्छी रहती है, क्योंकि एक तरह से जब आप वोकैब, इसमें चैप्टर वाइज होते हैं सारे के सारे, जैसे वोकैब के सारे एक साथ मिल जाएंगे आपको जो प्रीवियस ईयर आ चुकी हैं, इडियम फ्रेज आपको एक ही जगह मिल जाएंगे सारे के सारे प्रीवियस ईयर के, तो सारे के सारे चैप्टर वाइज आपको एक तरह से मिल जाते हैं, तो काफ़ी अच्छा रहता है। तो एक तरह से आप ये बुक भी लगा सकते हो, मैंने तो लगाई थी।
ठीक है। इसके अलावा ग्रामर के लिए आप जो एरर डिटेक्शन आती हैं उसके लिए जो बेस्ट बुक होती है वो होती है मिरर ऑफ द कॉमन एरर्स की ये बुक आती है। इसमें बहुत ज़्यादा आपको प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा स्टार्टिंग में आपको मिलेंगे सारे के सारे रूल्स जो भी हैं, चैप्टर वाइज टेंस, नरेशन, पैसिव वॉइस, जो भी कौन सब्जेक्ट वाले जो भी रूल्स होते हैं आपको अच्छे से डिस्क्राइब किया हुआ है, उनके पीछे उसके साथ ही एग्जाम्पल दिए हुए हैं। उसके बाद लास्ट में काफ़ी सारे प्रैक्टिस सेट हैं जिससे आपकी काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। तो एरर डिटेक्शन के लिए काफ़ी बढ़िया बुक है। इसी से मतलब एरर डिटेक्शन आपकी अच्छी होगी तो एरर डिटेक्शन पे ही बेस्ड होते हैं सेंटेंस इंप्रूवमेंट भी आपकी काफ़ी अच्छी हो जाएंगे, ठीक है। ये हो गया इंग्लिश के लिए। तो इंग्लिश के लिए एक और चीज़ आप कर सकते हो। इंग्लिश के लिए जो मेनली होता है, आप द हिंदू या फिर टाइम्स ऑफ इंडिया, जो भी आपको सूटेबल लगे, कोई भी न्यूज़पेपर आप इंग्लिश से पढ़ सकते हो, जिससे आपको पता है कि उससे न्यूज़पेपर से आपकी वोकेबलरी अच्छी होगी, आपकी रीडिंग स्किल्स अच्छी होंगी, जिससे कॉम्प्रिहेंशन क्लोज टेस्ट में भी हेल्प मिलेगी। तो आप न्यूज़पेपर भी डेली आपकी हैबिट बना लो, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। तो बुक तो ये हो गई अपनी। और मैथ्स में आपको बता दी मैंने, राकेश यादव की बुक ही फॉलो करो, 7300 प्लस, और अर्थमेटिक प्लस एडवांस, दो सेपरेट बुक हैं। उसके अलावा क्योंकि मैथ्स में आपको पता है ज़्यादा आपको इतना करना नहीं होता है, आपको बस प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, जो आपकी मॉक टेस्ट से प्रैक्टिस हो जाएगी, उससे आपको अपना चैप्टर स्ट्रॉन्ग करने वो आपकी बुक कर देंगी। और एक तरह से आपको कैलकुलेशन स्पीड बनानी है मैथ्स में, क्योंकि आजकल के जो पेपर आते हैं आपको पता है TCS पैटर्न पे वो कैलकुलेटिव क्वेश्चन पूछते हैं, तो कैलकुलेशन बढ़ेगी आपकी प्रैक्टिस से। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी अच्छी आपकी कैलकुलेशन स्पीड होगी, ठीक है। तो बुक का हो गया ये। तो ठीक है, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही था। और एक मैंने लिखा हुआ है, द मोर यू लर्न द मोर यू सी, ठीक है। तो एक तरह से आप जितना ज़्यादा सीखोगे उतना ज़्यादा देखोगे, तो एक तरह से आप प्रैक्टिस चालू रखो। बुक्स आपको बताइए, मैंने यही बुक फॉलो की थी और काफ़ी अच्छा रिजल्ट मुझे मिला। आपको भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप इन बुक को कीजिए, ढंग से कीजिए, कंसिस्टेंटली बनाए रखिए अपनी स्टडी में, ठीक है। और आज की इस वीडियो में इतना ही था। और भी यदि आपका कोई डाउट रह गया हो, कोई भी क्वेरी हो आपकी, तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है। थैंक यू।